अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक ज़बरदस्त और शानदार वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको बच्चों की खांसी ठीक करने के लिए आसान घरेलू टोटका बताने वाले हैं। ये आप बहुत आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। ये देसी नुस्खा अदरक और शहद वाली चाय है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अदरक और शहद वाली चाय बनाने के लिए आपको इन अज्जा की ज़रूरत पड़ेगी। 1 कप पानी, चाय की पत्ती, थोड़ी सी अदरक, 1 चाय का चमचा शहद। सबसे पहले 1 कप पानी में चाय की पत्ती डालें और उसे उबलने दें। जब चाय उबल जाए तो उसमें थोड़ी सी अदरक काट कर डालें। आखिर में 1 चाय का चमचा शहद मिलाएं। इस चाय को बच्चों को दिन में 2 बार पिलाना है। अदरक में विटामिन सी होता है जो इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। नज़ला जुकाम खांसी में अदरक वाली चाय निहायत ही फायदेमंद होती है। शहद खांसी को कम करता है और गले की सोजिश को दूर करता है। अदरक और शहद वाली चाय से गले को आराम मिलता है। तो ये था आज का खास नुस्खा बच्चों की खांसी ठीक करने के लिए। लेकिन अगर बच्चे की खांसी ठीक नहीं हो रही है तो बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाएं। अपने प्यारे बच्चों को हमेशा सेहतमंद और खुश रखें। व्यूअर्स, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं। तो वीडियो को अभी लाइक करें, शेयर करें और शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। शुक्रिया।